दोस्तों, दुनिया के 7 कॉन्टिनेंट्स के नाम उसी अल्फ़ाबेट पर ख़त्म होते हैं जिससे इनके नाम शुरू होते हैं, जैसे कि एशिया, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप, अमेरिका, अफ्रीका, एंटार्क्टिका। जब इंसान छींकता है तो 1 मिलीसेकंड के लिए उसके दिल की धड़कन रुक जाती है, इसीलिए छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। सिक्स्थ सिक शेक सिक्स्थ शीप सिक अंग्रेज़ी ज़ुबान का सबसे मुश्किल टंग ट्विस्टर है, जिसे बहुत ही कम लोग बोल पाते हैं।